सोलापुर से विजयवाड़ा फ्रूट ले जा रहा ट्रक सुबह 7:30 बजे बसवा कल्याण के त्रिपुरांत के मोड़ पर घटना का शिकार हो गया। यह ट्रक घटना चालक को नींद आने से और गाड़ी कंट्रोल न होने के कारण रोड के किनारे लगे सेफ्टी बैरिकेड से टकराकर पलटी हो गई। बसवा कल्याण के पूर्व विधायक मल्लिकार्जुन कुबा वहां से जा रहे थे। उन्होंने तुरंत जाकर ड्राइवर और क्लीनर को अस्पताल भेज दिया। किसी को ज्यादा मार नहीं लगा है और कोई हताहत नहीं हुआ है, परंतु गाड़ी में भरे हुए फ्रूट का बहुत नुकसान हुआ है। बसवा कल्याण से केपी न्यूज के संवाददाता समीर शेख की रिपोर्ट।